तो यहाँ पर गाइज मेरे पास काफ़ी ज़्यादा लोगों के कमेंट्स आ रहे थे और ज़्यादातर जो कमेंट्स थे गाइज वो थे टेक्नो डिवाइस की साउंड प्रॉब्लम को लेकर। अगर गाइज आप भी टेक्नो का कोई भी डिवाइस यूज़ करते हैं और आपको भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो गाइज आज के इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप टेक्नो के किसी भी डिवाइस में जो सेटिंग्स हैं साउंड सेटिंग उन्हें कैसे ठीक कर सकते हो और आपकी जो प्रॉब्लम है उसे कैसे दूर कर सकते हैं। तो गाइज वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप और आप देख रहे हैं टेक्निकल प्रदीप राज। अगर गाइज आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को गाइज जितना ज़्यादा हो सके लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि जितने भी लोगों को साउंड प्रॉब्लम को लेकर जो भी इशू आ रहा है गाइज वो दूर हो सके। बस गाइज इतना छोटा सा आपको काम करना है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए गाइज आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने टेक्नो डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन करना है और यहाँ पर गाइज आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है। यहाँ पर गाइज आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, लेकिन गाइज काफ़ी डिवाइसेस में ये जो ऑप्शन है वो साउंड के नाम से ही है केवल। तो आपको एक बार चेकआउट करना है, उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगले पेज पर जो है आपको साउंड की सारी कीज नजर आएंगी। यहाँ पर आपको ये सब सेटिंग्स को ठीक करना होता है। तो यहाँ पर गाइज सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है मीडिया वॉल्यूम का। सबसे पहले जान लेते हैं गाइज कि मीडिया वॉल्यूम होता क्या है। यहाँ पर गाइज आप अपने डिवाइस में गाना या फिर म्यूजिक सुनना तो पसंद करते ही होंगे, तो उसे ही बोलते हैं गाइज मीडिया वॉल्यूम। अगर गाइज आप अपने डिवाइस में जो है म्यूजिक हाई वॉल्यूम में सुनना पसंद करते हैं तो आप इसे हाई रख सकते हैं, लेकिन गाइज मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसे मीडियम रखें ताकि ये जो है वो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहे। उसके बाद गाइज अगला ऑप्शन है कॉल वॉल्यूम का। तो गाइज जब भी आपके डिवाइस पे कॉल आता है तो काफ़ी लोगों की शिकायत है कि भाई कॉल पता ही नहीं चलता कि आ भी रहा है या नहीं। तो गाइज होता क्या है, उसमें आपका ये वॉल्यूम काफ़ी लो रहता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसे फुल रखें, ताकि गाइज जब भी आपका डिवाइस अगर आपसे थोड़ा बहुत दूर भी हो तो आपको आसानी से पता चल जाए कि आपके डिवाइस पे कॉल आ रहा है। अगला जो ऑप्शन है वो है गाइज अलार्म वॉल्यूम का। तो आपको करना क्या है गाइज, मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि इसे आप थोड़ा सा कम ही रखें, क्योंकि गाइज अलार्म आप खुद सेट करते हैं और उस वक्त गाइज आपका जो डिवाइस है वो आपके पास रखा होता है, तो आप इसे कम रखें। उसके बाद गाइज अगला जो ऑप्शन है वो है रिंग वॉल्यूम का। गाइज जब भी आपके डिवाइस पे कॉल आता है इनकमिंग या फिर आउटगोइंग, तो यहाँ पर आप कई तरीके के सॉन्ग्स को रिंगटोन के रूप में सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर गाइज आप उस रिंगटोन का वॉल्यूम कैसा चाहते हैं वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि सबसे हाई रखें, ताकि जब भी आपके डिवाइस पे कॉल आए आपको आसानी से पता चल जाए। उसके बाद अगला ऑप्शन है नोटिफिकेशन वॉल्यूम का। यहाँ पर आपका गाइज होता क्या है, कई डिवाइसेस पे फालतू के नोटिफिकेशन आते रहते हैं जो हमें काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं। तो उनके लिए गाइज मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसे कम से कम रखें, बिल्कुल कम ना रखें गाइज, कम से कम रखें केवल। और अगर गाइज आपके डिवाइस पे काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आते रहते हैं तो आप इन्हें हाई से हाई रखें। तो ये तो गाइज इंपॉर्टेंट सेटिंग्स थी जो आपको कंप्लीट करनी है, और आगे भी गाइज थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं वो आपको अच्छे से करनी है। तो आगे की सेटिंग्स करने से पहले गाइज अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे भी देखने के लिए, और बेल आइकन को ऑल पर जरूर प्रेस करना। वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाना है और यहाँ पर गाइज आपको कमेंट करना है टेक्नो मोबाइल साउंड सेटिंग। ओके गाइज, इतना लिखकर गाइज आपको कमेंट कर देना है। कमेंट करने के बाद गाइज आपको इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर शेयर जरूर करना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए। इतना करने के बाद गाइज आपको आगे आना है। यहाँ पर गाइज आपको अगला जो ऑप्शन है वो है डाइग्रेड साउंड का। तो यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक बार चेकआउट जरूर करना है कि आपने ऑटो पर सिलेक्ट किया है या नहीं। उसके बाद गाइज आपको आ जाना है बैक। यहाँ पर गाइज जो अगला ऑप्शन है वो है इंक्रीज इनकमिंग रिंगटोन। तो यहाँ पर गाइज कई बार क्या होता है, हमारे डिवाइस पे इनकमिंग कॉल आता है और हमको पता भी नहीं चलता। तो ऐसे में गाइज आपको करना क्या है, ये इनेबल करना है। इससे होगा क्या गाइज, डिवाइस की तरफ से जितना हो सकेगा हाई वॉल्यूम रहेगा इनकमिंग रिंगटोन के लिए, तो इसे आपको ज़रूर से इनेबल करना है। देन गाइज यहाँ पर अगर आपको कॉल के टाइम वाइब्रेशन सुनना पसंद है तो आप इसे अपने तरीके से रख सकते हैं। एक बैक आने के बाद गाइज अगला जो ऑप्शन है वो है डू नॉट डिस्टर्ब। ये सबसे ज्यादा जरूरी सेटिंग्स है गाइज। तो यहाँ पर गाइज होता क्या है, हमारे डिवाइस के नोटिफिकेशन बार में काफी सारे मोड रहते हैं जिन्हें हम टाइम टू टाइम यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है अगर आप अपने डिवाइस की साउंड सेटिंग्स को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते तो आपको अपने नोटिफिकेशन बार में एक बार चेक करना है कि आपने कोई मोड इनेबल तो नहीं कर रखा। अगर कर रखा है तो गाइज उसे ऑफ कीजिए, तभी आपकी साउंड प्रॉब्लम दूर हो पाएगी। इसके अलावा गाइज जब आप नीचे आओगे तो और भी ऑप्शंस आपको नजर आएंगे। यहाँ पर गाइज आपको ऑप्शन मिलेगा डायल पैड टोन्स।
तो अगर गाइज आप टोन्स चाहते हो डायल पैड टोन्स तो उन्हें इनेबल कर सकते हो। स्क्रीन लॉकिंग साउंड, जब भी आप स्क्रीन को लॉक करते हो तो आप साउंड कैसा चाहते हो वो यहाँ से आप इनेबल कर सकते हो अगर चाहो तो। उसके बाद चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन, अगर आप चार्ज पर अपनी डिवाइस को लगाओगे तो आपको साउंड सुनने को मिलेगा। टच साउंड, जब भी आप अपने डिवाइस को यूज़ कर रहे होते हैं किसी भी बटन पे प्रेस करेंगे तो आपको थोड़ा सा जो है टच साउंड देखने को मिलेगा, तो आप चाहो तो इसे भी इनेबल कर सकते हो। नीचे आपको टच वाइब्रेशन नजर आएगा, जब भी आप स्क्रीन पर किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करोगे तब भी आपको वाइब्रेशन सुनने को मिलेगा। तो आपको इस तरीके से जो है आप अपने टेक्नो डिवाइस की सेटिंग्स को अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। ये सेटिंग्स करने के बाद गाइज आपके डिवाइस में जो भी साउंड इशू देखने को मिल रहे होंगे वो दूर हो जाएंगे। तो आई होप गाइज आज के इस वीडियो में आपको काफ़ी मज़ा आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना है इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आगे भी देखने के लिए। चलिए गाइज मैं मिलता हूँ इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।